कुछ नहीं करना, आंखें बंद कर लो, मेरे हाथ पे छोड़ो, ठीक है, सही लग रहे हैं। चलो अब लेफ्ट में करेंगे, आपको नहीं करना, ढीला छोड़ो आप। ठीक है, देखो है ना, एक बार और ढीला छोड़ो, बस बस, गहरी लंबी सांस लो, छोड़ो, पूरी बॉडी ढीली, बस छोड़ो, बस लो, छोड़ो, ठीक हो। अब एक बार उठो, अब देखो गर्दन झुकाओ, ये प्रॉब्लम ज्यादा हो रही है। यहाँ पे हो रहा है मूवमेंट, पीछे देखो एक बार, पीछे, अब इधर देखो, ऐसे करो, नहीं इधर में, ये इधर ऐसे घुमाओ, अब उधर घुमाओ, नहीं ऐसे रुकी, ऐसे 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 नॉर्मल, बताओ कुछ भी 19-20 का लग रहा है फर्क। अब जैसे ये स्टेप आपने करा इसमें थोड़ा लगा, बाकी फिर ये स्थिति रहेगी ये बाद में। वाला, हाँ अभी इसको समय लगेगा, बाकी एक बार एक्सरे का वेट करते हैं, आज हम एक्सरे कराएंगे, उसके बाद देखते हैं क्या आएगा, ठीक है, चलो।